थाने क्राइम ब्रांच ने 17,500 से ज्यादा कोडलाइन कफ सिरप बॉटल सीज की, 5 लोगों को गिरफ्तार किया। थाने सिटी पुलिस क्राइम ब्रांच को खबर मिलने पर भिवंडी तालुका के ओली विलेज में रेड कर बड़ी तादाद में इलीगल ट्रेड की जा रही कोडलाइन कफ सिरप बॉटल सीज की गई है। पुलिस ने इस मामले में 5 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनके नाम है दिलीप पाल उम्र 28 साल, ज्योति प्रकाश सिंह उम्र 37 साल, दिनेश सिंह, चेतन नारायण सिंह उम्र 45 साल, श्याम सुंदर उम्र 24 साल बताई जा रही है। पुलिस ने इस रेड में 17,640 कोडलाइन कफ सिरप की बोतल बरामद की है, जिसकी कीमत 31,75,000 रुपये बताई जा रही है। साथ ही मारुति वैन और टाटा ट्रक भी जब्त किया है। नारपल्ली पुलिस स्टेशन में एनडीपीसी एक्ट और ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत मामला दर्ज कर कानूनी कार्रवाई शुरू की गई।